हेलो, तो कैसे हैं आप सब। तो आज एक छोटी सी टॉपिक लेके मैं फिर से आया हूँ। ये गाड़ी हीरो HF डिलक्स है और आप देख सकते हैं ये चली हुई है 7654 किलोमीटर। एंड ये इंजन चेक लाइट है, ये न्यूट्रल, और ये पूरी तरह से BS6 गाड़ी है। ये 7000 चली है और इसकी टाइमिंग की आवाज़ आ गई है। तो एक बार मैं आपको स्टार्ट करके इसका चेक कराना चाहूँगा। आप साउंड सुने ज़रा, ये कितना गंदा आवाज़ कर रहा है। ये मतलब कि इतना इग्नोरिंग साउंड कर रहा है ये कि चलाने में भी बहुत अजीब लगता है। और ये BS6 है, FI है, आप देख सकते हैं। तो चलिए इसके साउंड को ठीक करते हैं और इसकी टाइमिंग सही करते हैं। देख सकते हैं पावर स्टार्ट हीरो HF डिलक्स, कितना अजीब सा साउंड है ना इसका। तो चलो इसको ठीक करते हैं, खोलते हैं और देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। इसको ठीक करके आपके बीच आते हैं। तो देखिए इसको हम लोगों ने खोल रखा है। इसमें देखिए प्रॉब्लम क्या हुआ। ये पुश रॉड रोलिंग पंप का जो रोलर होता है वो छटक के इसके ऊपर आ गया हुआ है, जिससे टाइमिंग किट में आवाज़ आ गया है। तो इसको खोल के सही करना पड़ेगा। ये रोलर जो होता है टाइमिंग के ऊपर आ गया हुआ है, आप देख सकते हैं। और ये पुश भी हार्ड हो चुका है, ना पुल कर रहा है ना डाउन कर रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए। इसको खोलते हैं फिर इसको सही करते हैं। आप देख सकते हैं हमने इसको खोल लिया है और देखिए ये बुरी तरीके से कट चुकी है ये, और ये रोल भी नहीं हो रहा है, बिल्कुल ही हार्ड हो चुका है। BS6 HF डिलक्स। देखते हैं इसका स्पेयर लाते हैं, इसमें इंस्टॉल करते हैं, फिर बांध के आते हैं। तो आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से बिठा लिया है और ये पुल भी हो रहा है, पंप भी इसका काम कर रहा है अच्छे से। और ये देखिए आप, ये रोल भी कर रहा है। देखिए मैं दिखाना चाहूँगा, देखिए ये रोल भी कर रहा है। देखिए तो बिल्कुल परफेक्ट ये बैठ चुका है। और यहाँ पे टाइमिंग मिलाया जा रहा है, ये देख सकते हैं बिल्कुल ये टॉप पे है। और हमने इसकी टाइमिंग चेन और ये पुश रोड रोलर, पुश सापट, और इसके अंदर जो रोलर था टाइमिंग रोलर वो भी हम लोगों ने चेंज करा है। चलिए इसको बिठाते हैं, पैक वैक करते हैं और स्टार्ट करके आपके बीच आते हैं। तो सारा कुछ इसमें फिट हो गया हुआ है। चलिए अब इसको स्टार्ट करके देखते हैं। तो अब देख सकते हैं इसका साउंड जो है बिल्कुल एकदम परफेक्ट हो गया है और सारा कुछ हम लोगों ने लगा रखा है। अब देख सकते हैं वही गाड़ी है। और परफेक्ट साउंड आ रहा है इसका। ये देखिए बिल्कुल बुरी तरीके से कट चुकी थी, जो कि हमें चेंज करना पड़ा है ये। और एक टाइमिंग चेन ये सीज हो चुकी है बुरी तरीके से। आशा करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। SK मोटर, हनुमान बाजार, अमनपुर चौक।